हाय फ्रेंड्स, मैं हूं विनय और आज मैं बात कर रहा हूं अपने इस वीडियो में एक नए टॉपिक के बारे में, जो कि है एक फ्रूट से रिलेटेड। मैं आपको बता दूं, जिस फल की मैं बात कर रहा हूं वो है अमरूद। और मैं बात करूंगा इस वीडियो में अमरूद के पत्ते के बारे में। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अमरूद के पत्ते का सेवन करके आप खांसी को दूर कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे हम अमरूद के पत्ते का सेवन करके अपने खांसी को दूर कर सकते हैं। खाने में अमरूद बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक भी होता है। लेकिन अगर हम अमरूद के पत्ते की बात करें तो ये भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स से भरपूर होता है। अगर हम अमरूद के पत्ते के न्यूट्रिएंट्स के बारे में बात करें तो अमरूद के पत्ते में मैग्नीशियम, कैल्शियम, सल्फर, सोडियम के साथ साथ आयरन और मैग्नीज भी पाया जाता है। अमरूद के पत्ते का पानी खांसी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। इसके लिए आपको अमरूद के पत्ते को पानी में उबाल लेना है, उबालकर उसे छानकर पी लेना है। खांसी के साथ साथ ये आपके सर्दी और जुखाम के लिए भी बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकता है। अगर आप काढ़ा पीने के शौकीन हैं तो आपको एक बार अमरूद के पत्ते का काढ़ा बनाकर ज़रूर पीना चाहिए। जब भी आप अमरूद के पत्ते का काढ़ा बनाएं तो उसमें काली मिर्च के साथ साथ लौंग का भी इस्तेमाल कर लें। इस तरीके से भी आपको सर्दी और जुखाम से छुटकारा मिलेगा। साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी भी जो है वो इस काढ़े से बूस्ट होगी। अपने घर पे आप अमरूद के पत्ते का चूर्ण बनाकर रख लें और नियमित रूप से इसका आप गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करें। अगर आप इस तरीके को आजमाते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकता है। इस चूर्ण से आपके फेफड़े में जो जमा म्यूकस होता है वो बाहर आता है, जिससे कि आप खांसी से छुटकारा पा जाते हैं। अमरूद के पत्ते की चाय पीने से भी खांसी की समस्या दूर होती है। इसके लिए आपको अमरूद के पत्ते को उबालकर चाय बनाना है और ऊपर से इसमें थोड़ा सा शहद मिक्स कर देना है। तो ये था मेरे एक वीडियो के माध्यम से अमरूद के पत्ते का सेवन करके खांसी से कैसे छुटकारा पाया जाए उसके बारे में जानकारी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद दोस्तों।